हाय गाइस, वेलकम टू लाइफ और समथिंग लाइक इट। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं मेरे दो बेहतरीन पार्सल्स। सो एज यू हैव सीन, एक है के ब्यूटी का लिक्विड कलर करेक्टर एंड दिस इज़ इन शेड ऑरेंज। सो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ बिकॉज दिस इज़ माई फर्स्ट के ब्यूटी प्रोडक्ट एंड आई वॉज लुकिंग फॉर फॉर ऑरेंज करेक्टर। तो मैंने सोचा लेट्स गो फॉर दिस के ब्यूटी, राइट? एंड आई एम सुपर एक्साइटेड। ओके,